સુરતના વિસ્તારની આરઆરટીએમ માર્કેટમાં રાત્રિના બાર કલાકના સમયે સાડીના પાર્સલ ટેમ્પોમાં ભરવામાં આવ્યા હતા જે દરમિયાન ચોરોએ ટેમ્પો ની રેકી કરી હતી ક્યારે ચોરી કરી શકાશે તે મોકો જોઈને રાત્રે બાર ત્રીસ કલાકે ટેમ્પોની ચોરી કરી હતી જે દરમિયાન સિક્યોરિટી ગાર્ડે તેમને રોકવાનો પ્રયાસ કર્યો હતો પરંતુ ચોરો સ્ફીડમાં ટેમ્પો હંકારી ગયા હતા સાડીના પાર્સલ ભરેલા ટેમ્પોને ચોરો હંકારી ગયા હોવાની સમગ્ર ઘટના સીસીટીવીમાં કેદ થઈ હતી સિક્યોરિટી ગાર્ડની સામે ચોર ટેમ્પો લઈને રફુ ચક્કર થઈ ગયા હતા સમગ્ર ઘટના અંગે ટેમ્પો માલિકે પોલીસ ફરિયાદ નોંધાવી હતી જ્યારે પોલીસે સીસીટીવી ફી તપાસ્યા છે જેના આધારે પોલીસે ચોરોને ઝડપી લેવા માટે વધુ આગળ કાર્યવાહી હાથ ધરી છે તે चोरों की वत्ती हिम्मत जो पोलिस ने पड़कारी रहा की गाड़ी छोड़ी ये शनिवार को रात को साढ़े ग्यारह बजे लगभग आदमी लोग यहाँ गाड़ी भर के खड़ी करके चले गए थे उसके बाद ये गाड़ी बारह बजे तक यहाँ से निकल गई और यहाँ वॉचमैन भी लोग बैठे थे यहाँ गाड़ी निकलते हुए देखे वो लोगों ने भी कौन सी जगह है आर मार्केट सारोली कितने का माल होगा गाड़ी टोटल माल हो जाएगा उसमें 25 पार्सल है वो चलान वलान सब उसी में था तो बता नहीं सकते मार्केट की सिक्योरिटी का क्या हिसाब है यहाँ यहाँ को नहीं कुछ नहीं देखो आपके सामने ये फुटेज में क्या दिख रहा है वो उसमें लोग खुद बे, खड़े थे उनसे बात करके गाड़ी लेके गया है आप क्या चाहते हो बस मेरी गाड़ी और माल चाहिए मेरे को जी सारोली में आपकी मेरे को माल चाहिए गाड़ी चाहिए क्या लगता है यहाँ का सिक्योरिटी सिस्टम लो है थोड़ा बहुत लो है बहुत लो है ना तो? जी जवाबदारी किसकी तो मार्केट की होगी सपोर्ट कर रहे हैं आपको अभी तक तो कोई आया ही नहीं है मार्केट वाले क्या बोल रहे पता ही नहीं किधर है सबको तो बता दिया जाने के बाद आपने से पुलिस साहब लोगों ने बोले हम आ रहे हैं अभी चेक कर रहे हैं वो लोग भी कैमरे वैमरे देख रहे हैं आपका नाम मेरा नाम अमजद शाह है आपका नाम कौन सा एरिया है क्या घटना बनी है जी मेरा नाम अमजद शाह असगर शाह है ये सारोली का एरिया है और आर ए टाइम मार्केट है और रात में यहाँ लगभग हमारे भाई ने गाड़ी यहाँ लगभग साढ़े ग्यारह बजे लाए मालूल भरे प्लास्टिक झाके उसको और ये बारह बजे यहाँ से निकले और घटना लगभग तुम्हारे हम लोग ने कैमरा चेक किए तो साढ़े सवा बारह साढ़े बारह के बीच में गाड़ी यहाँ से चोरी हो गई और लगभग वॉचमैनों ने भी उससे बात किया और हम यहाँ रोड की पार्किंग देते तुम्हारे साढ़े सात सौ रुपये महीना और ये परिस्थिति ऐसी है घटना घट गई कि मार्केट की जवाबदारी बनती है क्योंकि वो लोग चार्ज ले रहे पार्किंग चार्ज ले रहे तो आज ये गरीब के साथ ऐसी घटना घट -गट गई साढ़े सात लाख रुपए का माल होता है पच्चीस पार्सल है गाड़ी भी चार लाख रुपए की है अशोक लेलन कंपनी की गाड़ी है और कैसे मार्केट वाले मार्केट वाले तो अभी तक के कोई आए नहीं हमने मेजरमेंट को भी जानकारी दी है और यहाँ और दो तीन लोगों को भी जानकारी दी कि नहीं अभी हमसे बात नहीं की हमने फरियाद नूंधा है वहाँ सारोलीपुर स्टेशन में और वो आके इनको कैमरे चेक कर रहे हैं क्या लगता है वॉचमैन की है इसमें वॉचमैन की तो ऐसा लगता है हमको क्योंकि वो ड्राइवर सीट से भी उससे बात कर रहा है ड्रावर से वो और किनर से, से भी बात करा और फिर जैसे ही ऊपर चढ़ा वो और वैसी गाड़ी सेल मार के निकल गया और वो दोनों भी बात करते करते ये भी चले गए मांगनी हमारी मांगनी जल्द से जल्द इसका इंसान मिले गाड़ी मिले पार्सल मिले हमारे को गरीब आदमी है नवसारी में राहत दर स्थल सारे केजल लाइफ इन मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल જ્યાં સામાન્ય ઓપીડી ઉપરાંત સર્જિકલ બાળરોગ સ્ત્રી રોગ ઓર્થોપેડિક જેવા વિવિધ વિભાગોના નિષ્ણાંત તબીબો સુવિધાઓ સાથેનું તેમજ અને કાર્ડ હેઠળ સારવાર ઉપલબ્ધ છે તો આ હોસ્પિટલ નું સરનામું નોંધી લો નેશનલ હાઈવે નંબર અડતાલીસ સ્વામિનારાયણ મંદિર સામે કબીલપુર નવસારી અને વધુ માહિતી માટે સ્ક્રીન પર દેખાતા નંબર પર સંપર્ક કરો